फैक्ट नंबर 1, क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा खतरनाक कीड़े मकोड़े रेगिस्तानी टिड्डे होते हैं। इनका बड़ा सा झुंड एक ही दिन में 20,000 टन अनाज व पौधों का सफाया कर सकता है। फैक्ट नंबर 2, अगर मगरमच्छ के जबड़े से किसी को छुटाना हो तो मगरमच्छ की आंखों को दबाएं, इससे वो शिकार को छोड़ देगा। फैक्ट नंबर 3, क्या आप जानते हैं कि हंस के शरीर में 25,000 से भी ज्यादा पंख होते हैं। फैक्ट नंबर 4, आपने शेर की दाढ़ तो सुनी होगी, पर क्या आप जानते हैं कि शुतुरमुर्ग शेर से भी ज्यादा तेज आवाज में दाढ़ सकते हैं। हालांकि ये आवाज नर शुतुरमुर्ग ही निकालते हैं। फैक्ट नंबर 5, आपको शायद ही पता होगा कि स्टारफिश के पास 8 आंखें होती हैं। ये आंखें उसकी 8 कोनों पर होती हैं।